अबे यार, इतनी रात को कौन हंस रहा है? अरे भाई, ये तो मंजुलिका है। भागो रे। ग्रैनी, ग्रैंडपा। अबे क्या हो गया? भैंस की पूंछ इतना क्यों चिल्ला रहा है? अरे ग्रैंडपा, मैंने ना इस घर पे बहुत डरावना चुड़ैल देखा, जो कि ना, हाँ ग्रैंडपा, ऐसे ही हंस रही थी। अबे भैंस की पूंछ, तो मेरे को भी डर लग रहा है। अरे बाप रे बाप, चुड़ैल तो हमारे घर आ गई। बचाओ रे। आप लोग तो बहुत ज्यादा डरपोक निकले। ग्रैंडपा, ये चुड़ैल कुछ भी नहीं होता, ये सब डराने वाली ट्रिक है। भैंस की पूंछ बुढ़िया तो चुड़ैल से कम थोड़ी ना है। क्या बोले? बड़े मेरे को चुड़ैल कहने वाला है। अरे बाप रे बाप, हड्डी टूट नाक फूट।